बसमल् वसलात वाम अम्मा बाद अम्बिया कराम को अपनी अपनी उम्मतों से बड़ा प्यार था अपनी अपनी उम्मतों की बड़ी फिकर थी यही वजह है कि अमर अमरबिन रज़ील्ला बयान करते हैं रसूल सल्ह स फरमाया किब्राहीम सलात वाम ने अपनी उम्म के बारे में ये दुआ की थी कि फ़मन तबियानी तबीआनीानी हो मिन्नी वमन आसानी फ़िन का गफ़ूर रहीम एल्ला जो मेरी इतबा करेगा मेरी बात मानेगा एल्ला वो मुझसे है उसको मुआफ़ कर देना लेकिन वमन आसानी फ़ान् का गफ़ूर रहीम एल्ला जिसने मेरी नाफ़रमानी की है एल्ला उसका मामला मैं तेरे सबर्द करता हूँ तो बख्शने वाला है तो इब्राहीम सलातम की यह दुआ यकी कबूल हुई होगी अल्लाह रबुलत ने इब्राहीम सातम की उम्मत में से जिन जिन लोगों ने इब्राहीम सलातम की तिबाह की यकीनन अल्लाह ताला उनको मुआफ़ कर देगा और फिर यह सूल हमारे लिए भी मुकर कर दिया हम तो खुश नसीब है दुआ इब्राहीम सातम ने मांगी उनके लिए भी कबूल और हमारे लिए भी यही असूल है क्योंकि नबी सलातलम ने फरमाया था सबा इक्राम को अ मेरे सहबा उल्लम्मत ख़लून जन्ना मेरी सारी की सारी उम्मत जन्नत के अंदर जाएगी सहबा कराम यकीनन खुश हुए सारे जन्नत में चले जाएँगे फिर नबी अलैहि अलात सलाम ने फरमाया मेरे साहबा सवाए उस आदमी के जिसने जन्नत में जाने से खुद इनकार कर दिया साहब कराम हैरान हुए कि भाला जन्नत में जाने से इनकार कौन करेगा नबी आ सलात सलाम ने फरमाया मन अतानी दखल अलजन्न वमन आसानी फ़कत अबा जिसने मेरी इतबा की जिसने मेरी पैरवी की जो मेरे रास्ते पर चला यकीन उसने जन्नत में वो जन्नत में चला जाएगा लेकिन वमन आसानी जिसने मेरी नाफरमानी की यकीन उसने जन्नत में जाने से खुद इनकार कर दिया तो जो असूल इब्राहीम सात की उम्मत के लिए वही हमारे लिए जो इतबा करेगा वो अल्लाह ताला उसको मुआफ़ कर देगा और जन्नत अता कर देगा लेकिन जिसने नाफरमानी की गोया वो खुद जन्नत में जाने से इनकार कर रहा है फिर नबी अलैहि आल सात ने फरमाया बारी आई ईसा अलैहि सलातो सलातम की उन्होंने दुआ किया अल्लाह इन तज़ब हम फन्ना ऐ अल्लाह ये तेरे बंदे हैं अगर इनको अजाब देगा ये तेरे बंदे हैं दुआ करने का मकसद ये अल्लाह तेरे बंदे हैं अपने बंदों को मुआफ़ कर दे तो यकीनन ईसा अली सात सलाम की दुआ कबूल हुई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ईसा अलैहि सलातो वाम की उम्मत में से जो अल्लाह के बंदे होंगे अल्लाह उनको मुआफ़ कर देगा और फिर यही असूल हमारे लिए भी मुकर्र हो गया नबी अलैहि व सलाम एक दफ़ा साहबा इकराम के साथ जा रहे थे एक छोटा सा बच्चा रास्ते में आ गया जिस तरह हमारे यहाँ होता है छोटा बच्चा रास्ते में आ जाए माएँ जो हैं वो उसको पकड़ लेती हैं कहीं बच्चा हादसे का शिकार ना हो जाए तो इसी तरह उस माँ ने भी अपने बच्चे को पकड़ लिया कहीं मेरा बच्चा काफ़िले की ज़द में ना आ जाए हादसे का शिकार ना हो जाए सहाबक्राम ने मंजर देखा ना तो नबी आ सलात सलाम से पूछा अल्लाह के रसूल ये अल्लाह के रसूल ये माँ अपने बच्चे से देखो कितनी मोहब्बत करती है कितना प्यार करती है इसने अपने बच्चे को पकड़ लिया अल्लाह के रसूल क्या ये माँ अपने बच्चे को आग के अंदर फेंकेगी नबी सलातम सवाल का मकसद समझ गए सब के सवाल का मकसद ये था कि अल्लाह ताल तो माओं से ज़्यादा अपने बंदों से प्यार करता है एक माँ हो के अपने बच्चे को आग में नहीं डालेगी तो फिर अल्लाह अल्लाह अपने बंदों को कैसे जहन्नम की आग में फेंकेगा नबी रे सात ने फरमाया ए मेरे सहाबा बात तुम्हारी दुस्त है कि अल्लाह माओं से ज़्यादा बंदों से प्यार करता है जिस तरह ये माँ अपने बच्चे को आग में नहीं फेंकेगी इसी तरह अल्लाह भी अपने बंदों को जहन्नम की आग में नहीं फेंकेगा अल्लाह अपने बंदों को तो अगर हम अल्लाह के बंदे बन जाएं अगर हम अल्लाह की बंदगी करें तो यकीन अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी भी जहन्नम की आग में नहीं फेंकेगा फिर बारी आई नबी अलैहि व सलाम की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाए आँखों से आंसू हैं कहा रब्बी उम्मती रब्बी उम्मती अल्लाह ने आसमान से जिब्राइल को भेजा कहा जिब्राइल जाओ मेरा पैगंबर रोता क्यों है पता करके आओ हालांकि अल्लाह ताला बेहतर जानते थे लेकिन जिब्राइल को भेजा जब्राइल आए पूछा नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत के बारे में मुझे फिक्र है जब्राइल गए आसमान पे रब तला से फरमाया अल्लाह ये पैगंबर तेरा पैगंबर अपनी उम्मत की फ़िक्र के बारे में रोता है नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने आसमान से जब्राइल को दोबारा नबी अलैहि अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम के पास भेजा और कहा जाओ मेरे पैगंबर को कह दो इन्ना सनर का फी उम्मती का ए पैगम्बर हम आपको आप की उम्म के बारे में राज़ी कर देंगे और यकीन नबी अलैहिस्सलाम की रज़ा इसी बात में होगी कि आपकी उम्मत को मुआफ़ कर दिया जाए और मोहतरम भाइयों हम बड़े खुश नसीब लोग हैं हमारे लिए अम्बिया कराम की बड़ी बड़ी दुआएँ हैं इतने खुश नसीब लोग हैं अब अम्बिया कराम तो दुआएँ करके हमारे लिए जन्नत का सौदा तय करके हमारे लिए मगफरत तय करके इस दुनिया से चले गए अब बारी हमारी है कि अगर अम्बिया ने दुआ की जन्नत हमें मिल गई लेकिन अगर कोई खुद ही जन्नत में जाने से इनकार हो तो यकीन इनकार करे तो यकीन ऐसा आदमी बड़ा बदनसीब है अब हमारे लिए मफफरत तो है कि अल्लाह अपने बंदों को माफ़ कर देगा नबी इस्लाम की दुआ से लेकिन अगर कोई बंदा बंदगी ना करे अल्लाह की इबादती ना करे तो फिर वो कैसे मुआफ़ होगा कैसे जहन्नम से आज़ाद होगा नबी रही सातम ने फरमाया था मेरी और मेरी उम्मत की मिसाल ऐसे ही है जैसे एक आदमी है उसने आग जलाई है आग के अंदर कीड़े पतंगे आ रहे हैं वो आदमी उन कीड़ों पतंगों को पकड़ पकड़ के रोक रहा है लेकिन वो कीड़े पतंगे उसके हाथ से छूट छोड़ कर आग के अंदर जा रहे हैं फरमाया मेरी मिसाल भी ऐसे ही है मैं अपनी उम्मत के लोगों को पकड़ पकड़ के जहन्नम से दूर कर रहा हूँ लेकिन मेरी उम्मत के लोग मुझसे हाथ छुड़ा छुड़ा के जहन्नम के अंदर जा रहे हैं अब नबी राद्म तो हमें रोक रहे हैं जहन्नम से बचा रहे, लेकिन अगर कोई बंदा हाथ छुटा के जहन्नम में चला जाए तो यकीन ये बहुत बड़ी बदनसीबी है तो मोहतरम भाइयों अगर हम बंदगी करें और बंदगी में सबसे पहले चीज़ नमाज आती है अगर हम नमाज की पबंदी करें इतवाही रसूल करें तो यकीनन नबी आलातम की दुआ से हमें जन्नत भी मिलेगी और जहन्नत जहन्नम से जो है वो छुटकारा भी मिलेगा व आखिर दावानदिल्बमी